सामने देख रहे हो वीडियो में, अभी हम इसको 2 फोल्ड करने वाले हैं। ये 4 फोल्ड है। तो और किरण में रहता है क्या है, तो इधर क्वार्टर पेन देता है, ठीक है। तो इधर बोल्ट दिया है, ये 16-17 पानी लगेगा। इधर क्या है, ये बोल्ट को खोल देंगे। बोल्ट को खोलने के बाद पिन अंदर मार देंगे। ये जो छोटा वाला हुक है ना, जाके ऊपर चिपक जाएगा और नीचे वाला नीचे रह जाएगा, जो सामने वीडियो में आप देख रहे हो। फिर हमारा 2 फोल्ड हो जाएगा। फिलहाल में अभी 4 फोल्ड है। ऐसे वीडियो देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।